टुन्नी, चलो कहीं बाहर घूम कर आते हैं। वैसे काफ़ी दिन हो गए हमने घर के बाहर नहीं गया। वैसे ठंडी का मौसम आ गया है तो बाहर की नज़ारा काफ़ी खूबसूरत होगी। हाँ, बात तो सही कहा तुमने। बहुत दिनों से हम कहीं बाहर घूमने नहीं गए हैं। पर जाओगे कहाँ? अरे चलो ना, घूमते घूमते हमें कुछ अच्छी सी जगह दिख जाएंगे। चलो कहीं बहुत दूर घूम के आते हैं। चलो गांव घूमने चलते हैं आज। ठीक है, चलो घर के बाहर चलो। वाकई में ये बाहर का नज़ारा तो काफ़ी खूबसूरत है। चलो चलते हैं। अरे मेरे लिए तो रुको। अरे टुन्नी, नीचे देखो, वहाँ पर कुछ तो है। वो देखो नीचे में कुछ। चलो चलो चलते हैं, देखते हैं आखिर वो है क्या। अरे रुको, मैं भी आ रहा हूँ। अरे यहाँ तो किसी ने मिर्ची की खेती की है। और देखो तो कितने सारे मिर्च फड़े हैं। मेरे दिमाग में एक आइडिया आ रहा है। कौन सी आइडिया? क्यों न हम इन मिर्चों को ले जाकर अपने एक मिर्च से घर बनाए। दिखने में कितना शानदार होगा वो। सुनने में तो काफ़ी एडवेंचर लग रहा है। हाँ, एडवेंचर तो है। चलो अब जल्दी जल्दी इस खेत की मिर्च को अपने जंगल में लेके चलते हैं, वरना इस खेत का चौकीदार आ जाएगा तो हमारे लेने के देने पड़ जाएंगे। हाँ, चलो चलते हैं। अरे ये क्या हो गया यार, इस बारिश को भी अभी आना था। चलो घर चलते हैं, अब नहीं हम कर। करेंगे। अरे रुक जाओ यार, यही तो सही मौका है। बारिश हो रही है, चौकीदार अभी खेत देखने को नहीं आएगा। इसी मौका का हम फ़ायदा उठाते हैं। चलो फटाफट मिर्च उठाओ, यहाँ से चलते हैं।